जय हिंद दोस्तों। पूरी दुनिया में अनगिनत अनोखे पक्षी पाए जाते हैं, जिनमें से कई बेहद खूबसूरत और अद्भुत होते हैं। हॉट जिन एक पक्षी जो कि अद्भुत है दोस्तों। यह उष्णकटिबंधीय पक्षी की एक प्रजाति है जो दक्षिण अमेरिका के दलदलों, नदी के किनारों के जंगलों और अमेजन के मैंग्रोव और ओरिनोको घाटियों में पाई जाती है। हॉट जिन तितर के आकार का होता है, जिसकी कुल लंबाई 65 सेंटीमीटर मानी जाती है और इसकी लंबी गर्दन, सिर पर पंखों का मुकुट होता है और नीले घेरे के बीच लाल आंखें पाई जाती है। इसका शरीर पीले पंखों के साथ गहरे और हल्के भूरे रंग के पंखों से ढका होता है। दोस्तों, यह एक अप्रिय गंध पैदा करता है, इसी कारण इसको स्टिंग बर्ड के नाम से भी जाना जाता है। लोग इसकी गंध के कारण इसका शिकार करने से बचते हैं। हॉट जिन का जीवन काल लगभग 15 से 30 साल तक पाया जाता है। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा।